आपके होस्ट मेरा नबी एलिफेंट और मैं वजीब। मैं जाऊंगा नहीं, I'm not gonna be a part of it। नहीं, उल्लू के पट्टे डिलीट कर दे। हाय कैसा है जनाब? ये हो गई पार्टी। बहुत आपका होस्ट नजीब मलिक दोबारा से आपकी खिदमत पे हाजिर है। मैं आज दोबारा आया हूँ अपने बेबी एलिफेंट को तंग करने के लिए। देखते हैं कि आज ये हमें कहाँ पे लेके जाता है, लाहौर के कौन से हॉट स्पॉट पे लेके जाता है और वहाँ जाके हम खाना एंजॉय करते हैं। A few moments later. आपके होस्ट मेरा नबी एलिफेंट और मैं वजीब। डिलीट कर इसे। अब आपकी खिदमत दोबारा हाजिर है। हम जा रहे हैं अभी, डिलीट कर। हम अभी जा रहे हैं और ये मैं तुझे मारूंगा यार। खाना खाने देखते हैं। मैं जाऊंगा नहीं, I'm not gonna be a part of it। नहीं, उल्लू के पट्टे डिलीट कर दे। अब तो तू करेगा। डिलीट कर अच्छी बनेगी ना यार, अच्छा आ रहा है। नहीं मेरी तो देगी तुझे वैसे ही पहले दिखाता तो हूँ मैं। चल, हम जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं फ्रैंक साहब बताएं। आज हम जा रहे हैं, अभी डिसाइड नहीं किया। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। Thousand years later. आज हमने सोचा ब्लॉग के साथ साथ आपको बादशाही मस्जिद, यूनाइटेड पाकिस्तान और लाहौर की कुछ थोड़ी सी इस साइड की सैर करा दी जाए। तो दिस इज द आइकॉनिक मस्जिद, बादशाही मस्जिद, एंड नेक्स्ट टू द बादशाही मस्जिद इट विल बी लाहौर फोर्ट। और लाहौर फोर्ट के साथ आप देख सकते हैं यूनाइटेड पाकिस्तान, जहाँ से पाकिस्तान की तहरीक शुरू हुई थी, वहाँ वो सामने हमारे बिल्कुल बादशाही मस्जिद है। A few moments later. हम बिल्ला चने चावल वाला के पास आए थे, लेकिन वो भाईजान जो हैं वो रात को 8 बजे बैठते हैं। तो अभी हम यहाँ पे कुछ और ट्राई कर लेते हैं फिर। स्पेशल। और इस भाई का नाम, आपका नाम क्या है? शराफत अली। और यहाँ आप कब से हैं शराफत अली? 6 साल से यहाँ पे। और बेहतरीन फ्रूट कटा हुआ है, फ्रेश बिल्कुल। शीशे में उन्होंने रखा हुआ था कि मक्खियाँ ना आए, और ये ऊपर उन्होंने वो नेट भी डाला हुआ है उसके। पानी देखें बिल्कुल साफ। हाय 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 हाय, अखीर हो गई है। आइए बाबा जी आइयो, फ्रेश फ्रूट खाओ। बादशाही मस्जिद चलते हैं, वहाँ पे उसकी बैक साइड पे फूड स्ट्रीट है, वो देखते हैं चल के वहाँ पे क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। लाहौर का ओल्डेस्ट मॉन्यूमेंट, वन ऑफ द ओल्डेस्ट मॉन्यूमेंट्स, ये देखें। व्यूअर्स, फूड स्ट्रीट के अंदर हम जा रहे हैं। रोशनाई गेट सामने है बिल्कुल, हमारे साथ ही बिल्कुल शाही किले की दीवार है। ये चेक करें। हाय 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 हाय, अखीर हो गई यार। छोटे छोटे स्टॉल्स लगे हुए हैं, सूवनियर्स। ये तो काठे अंग्रेज मेरे साथ आ जाते हैं। Get it right, man. All the pronunciation. Get it right. ओके। देखें कितना खूबसूरत है ये।
जी व्यूअर्स, हम बिल्ला चने वाले के पास पहुंच चुके हैं। इसके हम चने ट्राई करेंगे कि कैसे हैं। चावलों के ऊपर ये चने डाल के देता है। चिकन भी इसने रखा हुआ है साथ ही, और बहुत फिट किस्म की खुशबू आ रही है। चावल चेक करें, चने और चावल, बिल्ला चने वाला। वाह, एक और मंगवा लूँ नहीं, let's try it first. हाँ जी फ्रैंक साहब, बताइए उसके बारे में कुछ, सानू कुछ आगाह करो। अस्सलामुअलैकुम यार, ये है बिल्ला चने चावल वाला, और बेसिकली ये रावी रोड से ऑफ होते ही ये जगह, और ये बंदा जो है लास्ट 10 साल से यहाँ पे है। और इसके चने तो होते ही हैं, लेकिन ये जो इसके तड़के वाले चावल है ना, इसकी अपनी एक प्रॉपर गेम है। और उसके साथ जो चटनी है, और ये चिकन के साथ, और आप यकीन करो कि ये ऑथेंटिक इसलिए है कि काली मिर्च तो है ही, लेकिन जो रेड मिर्च और उसके साथ जो इसमें मसाले हैं ना, वो कहता है कि जी ये हमारे घर में खुद हम इस्तेमाल करते हैं, और मसाले बना के हम खुद इसमें डालते हैं, यानी कि बाज़ार के नहीं हैं। तो दिस इज़ वन ऑफ द रेयरेस्ट जेम जिसे हमने आज ढूंढा है। जगह छोटी सी है, मे बी नॉट अप टू द स्टैंडर्ड, लेकिन आप इसको कैरी आउट करवा सकते हो, पैकिंग करवा सकते हो और लेके जा सकते हो। तो दिस इज़ वन ऑफ द लाहौर, आप ये कह लें एक रियल टेस्ट और जेम। इट्स अ जेम। ये हीरे ही हैं जो छुपे हुए लाहौर में, जो कि फुल ऑफ, कोई इनके पास बड़े रेस्टोरेंट्स नहीं है, बड़े होटल्स नहीं हैं, लेकिन यहाँ पे आके ये लोग जो हैं, और जगह जगह पे लोग, अब ये 8 बजे आता है, 7:30 बजे आता है, 8 बजे। और आप देखें रात को अल्लाह ताला ने इसकी रोज़ी रखी है, और रात को आके ये यहाँ पे, और रश आप चेक करें ज़रा, इसका रश आप देखें, और लोग इसके पास इर्द गिर्द खड़े हैं, और इसने 10 बजे ये चले जाएगा बन गए। देखिए साहब ज़रा दिखाएँ रश, अभी ज़रा घुमा के रश चेक करें जी बिल्ला चने वालों के पास। फ्रैंकनस्टाइन ने जिस तरह बताया है, बहुत मज़े के इसके चने लग रहे हैं। और ये हम सबसे पहले इसको चावलों के साथ ट्राई करते हैं कि चावलों के साथ इसका कैसा टेस्ट है। ये बाइट है, ये चावलों के साथ ट्राई करते हैं। वही अंतम। अच्छा जी, अखीर हो रही है। मैं कहता हूँ सारा कुछ ही यहीं पे। अब हम इसको चिकन के साथ ट्राई करते हैं। इसके साथ चिकन हो गया, हम साथ थोड़े चने लगाते हैं, और इसके ऊपर हल्की सी ये चटनी एनग्रेव करते हैं इसके ऊपर। ये चीज़ आप चेक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कहता हूँ forget about PC and Lahori. This is real fun. This is real taste in Lahore. Super, मज़ा आ गया। Taste it, bro. ओके, मैं तो इसके साथ ही ट्राई करूँगा, चिकन के साथ। क्यों जी नजीब साहब, आपके फर्स्ट बाइट एंड इट विल रियली अमेज यू। कैसा है जनाब? ये हो गई है जी, बहुत वेरी नाइस। मज़े का यार। अब एक ऑप्टिमम बाइट बनाए सर, स्वाद होगी। एक बड़ी बाइट चटनी के साथ और एक चनों के साथ, एक ऑप्टिमम बाइट होनी चाहिए। ये जी मैंने ले ली है रोटी, और मैं डालूंगा इसके अंदर ये चटनी, और How is it? अखीर Akhir? मज़ा आ गया यार। Really, you know, there's something about the chanes and the तड़के वाले चावल यार, it's amazing. चावलों ने चनों के ऊपर 4 चांद लगा दिए हैं, मैं कहता हूँ, और साथ चटनी दी है। ओए होए होए, मैं कहता हूँ यार, it's out of this world. out of this world यार। यार यही तो बात है ज़बरदस्त लाहौर की, कि लाहौर में ऐसी ऐसी चीज़ें हम एक्सप्लोर करते हैं खाने के लिए, कि जो वाकई एक रियल जेम से कम नहीं है, कि उसकी ऑथेंटिसिटी इस तरह है कि इट्स सिंपल चावल, चने एंड चिकन, बट रियल टेस्ट। I cannot stop myself. I can tell that. I can surely tell that.
सो व्यूअर्स, जहाँ पे भी आप हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, आई होप यू एंजॉय इट। इसके लिए आज सारा शाम हम ट्राई कर रहे थे और नजीब साहब को तो बड़ी पसंद आई, इसलिए नजीब साहब का हाथ नहीं रुक रहा, तो हम ज़रा इसको एंजॉय करते हैं और आपके साथ फिर वापस आते हैं। अच्छा, ये बिल्ला साहब हमने टेस्ट किया है, इट्स वन ऑफ द बेस्ट ओवर हियर। डोंट लुक एट हिज क्लोथ, डोंट लुक एट इट, द टेस्ट इन हिज हैंड इज रिमार्केबल। सो आई विल स्ट्रांगली सजेस्ट यू, आप लोगों के लिए कि यहाँ ज़रूर आएँ और एक दफ़ा ये लाहौर का रियल जेम टेस्ट करें बिल्ला साहब के पास। जी व्यूअर्स, हमने यहाँ से बिल्ला चने वाले से हमने चने चावल खाए हैं और साथ उसके चटनी थी, बोतलें थी 2, वो हमने खाया। बहुत मज़ा है, आप यकीन जाने 200 रुपये के अंदर ये इतना कुछ उसने दिया है। साथ उसके चने भी हैं, चावल भी हैं, चटनी भी है और साथ उसके वो भी है, एक लेग पीस था। इतना कुछ तो मेरा नहीं ख्याल से हमें कहीं पे मिलता है। ये बहुत आला चीज़ है। आप लोग आएँ यहाँ पे तो ज़रूर ट्राई करें। आपको एड्रेस समझाते हैं यहाँ का, खीर मज़ा आ गया। अस्सलाम वालेकुम। सो यहाँ आने के लिए आप पहले आएंगे रावी रोड के ऊपर, दादा दरबार क्रॉस करके रावी रोड के ऊपर आप जब आ रहे हैं तो आपने ऊपर फ्लाईओवर के नहीं जाना, आपने ले बाय में आके वहाँ से फर्स्ट लेफ्ट लेना है। फर्स्ट लेफ्ट लेके जो कि फर्स्ट हॉस्पिटल की तरफ आ रहा है, जैसे ही आप ये फर्स्ट लेफ्ट लेंगे और टर्निंग के ऊपर ही लेफ्ट हैंड साइड टर्निंग के ऊपर बिल्ला साहब बैठे हैं, ये इनकी लोकेशन है। मैं आपको और नजीब साहब हम दोनों रेकमेंड करते हैं एक दफ़ा आप ज़रूर आएँ या पैकेट लेके जाएँ। यहाँ इतनी अच्छी बैठने की जगह तो नहीं है, बट यू कैन टेक इट एट होम एंड आई कैन गारंटी, वी कैन गारंटी यू विल लाइक इट इंशाल्लाह। तो आज के साथ हम दोनों को इजाज़त दें, मेरी तरफ से अल्लाह हाफ़िज़, नजीब साहब की तरफ से। आप लोगों को अगर ये ब्लॉग पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। खुदा हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़।